हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फीटल डॉपलर मशीन के बारे में। इस मशीन का यूज प्रेगनेंसी के दौरान फीटल की हार्ट बीट यानी बच्चों की दिल की धड़कन सुनने के लिए यूज किया जाता है। इस मशीन की हेल्प से 10 वीक्स प्रेगनेंसी के बाद बच्चे की दिल की धड़कन सुन सकते हैं। नॉर्मल रेंज जो फीटल हार्ट बीट की होती है वो 110 से 160 बीट्स पर मिनट होती है। अगर बच्चों की दिल की धड़कन 110 से नीचे है और 160 बीट्स पर मिनट से ऊपर है तो इस सिचुएशन को बोलते हैं फीटल डिस्ट्रेस। डॉपलर मशीन से फीटल हार्ट साउंड चेक करने के लिए पेशेंट को प्रोसीजर एक्सप्लेन करना पड़ता है ताकि पेशेंट कंफर्टेबल हो सके और प्रोसीजर में कोऑपरेट कर सके। उसके बाद पेशेंट को सुपाइन पोजीशन और लेग को लैंगेनबैक पोजीशन में रखते हैं ताकि फीटल की हार्ट साउंड अच्छे से सुनाई दे। देन उसके बाद डॉपलर के प्रोब को जेली के साथ एब्डोमेन पे अप्लाई करते हैं और उस एंगल तक मूव करते हैं जब तक प्रॉपर क्लियर तरीके से फीटल हार्ट साउंड सुनाई ना दे। इस डॉपलर मशीन में एक पावर बटन होता है और 2 वॉल्यूम एडजस्ट करने के लिए बटन होता है ताकि क्लियर तरीके से हमें हार्ट बीट साउंड सुनाई दे। ऐसी इन्फॉर्मेटिव नॉलेज के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।